लोग हमेशा आपसे नफरत इसलिए नहीं करते कि आपने कुछ उनका बुरा किया है, कई बार आपसे वो नफरत इसलिए करते हैं क्योंकि आप उन्हें उनकी कमियां याद दिला देते हो। नोटिस करें, जब कोई आदमी आपसे ज्यादा फिट होता है, ज्यादा डिसिप्लिन होता है, ज्यादा सक्सेसफुल होता है, तो यहाँ दो तरह के लोग होते हैं। एक जो उन्हें देखकर इंस्पायर होते हैं और दूसरे जो उन्हें देखकर जलने लगते हैं, क्योंकि आपकी सक्सेस उन्हें उनकी एक्सक्यूज याद दिला देती है, आपका कॉन्फिडेंस उन्हें डर याद दिलाता है, आपकी ग्रोथ उन्हें उनकी स्टैग्नेशन याद दिलाती है और इसीलिए वो आप पर अटैक नहीं करते, वो उस एहसास पर अटैक करते हैं जो आप उनके अंदर पैदा कर देते हो। दिस डे 14 ऑफ रिबिल्डिंग योरसेल्फ इन 90 डेज। और डे 14 का लेसन सिंपल है, हर नफरत का जवाब देना जरूरी नहीं होता, क्योंकि जो लोग खुद से खुश रहते हैं वो दूसरों को नीचा दिखाने में वक्त बर्बाद नहीं करते। बाकी समझदार को इशारा काफी होता है। मिलते डे 15 में, तो पेज को फॉलो जरूर कर लेना।